कैसे हो दोस्तों आप लोग। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि एक मैं आने वाले दिनों में एक मोटो ब्लॉग लेकर आऊँगा जो होगा वशिष्ठ टू गोशाल गांव का। तो आज उसी की तैयारी मेरी चल रही है और ये चाबी नहीं निकल रही मेरे हाथ से। ओ बाबा निकल गई। तो अभी मैं पार्किंग में हूँ दोस्तों और यहाँ से करूँगा मैं अपना मोटो ब्लॉग शुरू। तो बैठ गए हम अपने बाइक पे और अब अपना माउंट करते हैं अटैच और चलते हैं गौशाल की ओर। मैं फ़िलहाल ऐसे भी थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ क्योंकि वहाँ पर मेरा इंतज़ार हो रहा है। वहाँ एक अच्छी सी रसोई बनाएंगे हम लोग। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों राइड करते हैं शुरू अपनी। चलिए वशिष्ठ से नीचे उतर रहा हूँ। मेन हाईवे की तरफ जा रहा हूँ मैं। तो दोस्तों ये है हाईवे और अब जा रहे हैं हम लोग मनाली रोहतांग हाईवे पे। इसी से होते हम जाएंगे गोशाल। जाना है। ये ग्रेफ के तो मेरा ये स्टॉप था। अगर मुझे पैदल जाना होता तो जो पिछली वीडियो में मैंने आपको रास्ता दिखाया था पैदल, तो ये शुरू होता है। लेकिन आज हम बाइक से गाँव के अंदर तक जाएंगे तो हमें घूम के जाना पड़ेगा। तो यहाँ से हमें बाएं मुड़ना है। ये है नेहरू कुंड ब्रिज।
ये पानी हमेशा ऐसा ही रहता है दोस्तों। यहाँ पे बहुत ही आराम से जाना पड़ता है। जो ये वाली रोड है ये भी पंचान में जाके मिलती है आगे, लेकिन हमें अब एक और लिंक पकड़ना है। यहाँ से एक और टर्न आएगा लेफ्ट साइड की ओर, तो भैया ये वाला। स्कूल का काम यहाँ पर ज़ोरों शोरों से चला हुआ है, इसीलिए इस सड़क की हालत तो यहाँ पर बहुत बुरी है। ये देखिए यहाँ पे बजाज के लिए रोड कहता है। तो ये हम पहुंच गए गोशाल विलेज में। तो चलिए पहले मंदिर के पास जाते हैं सीधा ही। जय हो कंचननाग जी। तो ये पहुंच गए हम लोग पार्किंग में। तो दोस्तों ये रहा ऊपर कंचननाग जी का मंदिर। तो हम जाएंगे अभी सीधा यहाँ पे। दोस्तों ये था गौतम ऋषि जी का मंदिर और अब जा रहे हैं हम लोग गोशाल विलेज। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो मनाली बेल्ट के सबसे पुराने गांव में से एक है गोशाल गांव। और यहाँ के आराध्य जैसा कि मैंने आपको बताया ऋषि गौतम जी और कंचननाग। और काफ़ी खूबसूरत गांव है, काफ़ी सुंदर गांव है ये। और आप देख रहे होंगे किस तरह से ये पेड़, ये भी देवता का ही पेड़ है दोस्तों। यहाँ पर जो इसके तने में किसी देवता का वास है, इसीलिए इसे काटा नहीं जाता। बिल्कुल इसे काटेंगे नहीं, चाहे जितना बड़ा हो जाए, जिस तरफ चला जाए। आज के ब्लॉग में बस इतना ही। आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरी आने वाली वीडियो को अप्रिशिएट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं ऐसी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लाता रहता हूँ।